पिछले एक शॉर्ट में मैंने आपको बताया था दोस्तों कि ये नाली ओवरफ्लो हो गई थी। पानी रिस के मेरे गोदाम के अंदर चला गया था, जिससे मेरा काफ़ी सारा नुकसान हुआ था। मेरी पुट्टी, मेरी पीओपी, टाइल एडहेसिव के बैग, कील तार के बैग ख़राब हो गए थे। तो एहतियात बरतते हुए मैंने पटरा बनवाया है जो करीब 4 इंच ऊंचा है ज़मीन से, ठीक है, और 2 फुट चौड़ा है। तो इसके ऊपर मेरे तमाम पुट्टी के बैग, पीओपी के बैग, टाइल एडहेसिव के बैग, कील तार वगैरह, मतलब कि ऐसा सामान इसके ऊपर मेरा आ जाता है जो पानी से ख़राब होने वाला होता है, ठीक है। तो आप भी दोस्तों अपने गोदाम के लिए, अपनी दुकान के लिए एहतियात बरतें। कोई भी सामान ऐसा जो पानी से ख़राब होता हो ज़मीन पे ना रखें, ठीक है। ये मेरा 4 इंच ऊंचा हो गया है प्लेटफॉर्म अब, और इससे मेरे अब ये सारी चीज़ें ख़राब नहीं होंगी। कभी बारिश आने पे रात बेरात में पानी ओवरफ्लो भी होता है तो कोई टेंशन नहीं होगी। इस तरह की जानकारी मैं यूट्यूब चैनल पर डालता रहता हूँ। यदि आपको पसंद है तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।